मेरा नाम है मखदूमी, आपका मेरा से प्यारी चुम्मी। ले लो रे, ले लो, क्या चाहना। Wait a minute. एक चीज तो सोची नहीं, मैंने तो सोचा था टिंगू भैया कॉपीराइट तो नहीं मार देंगे। मैंने जान पूछ के करा था कि टिंगू भैया इस वीडियो तक पहुंचे। मजाक कर रहा हूँ, लेकिन टिंगू भैया का तो कुछ अजीबोगरीब रिएक्शन हो सकता है। उनका रिएक्शन तो कुछ ऐसा हो। अरे तेरी तो करता है, जानता मेरे को तो। आंखें मत दिखा, अबे हिम्मत है तो बाहर आके दिखा। गोरी। अच्छा। A few moments later. क्या हुआ? कौन फोन कर रहा है? पता नहीं, अननोन नंबर से फोन आ रहा है। चेक करना पड़ेगा। हेलो, कौन बोल रहा है? क्या? ट्रिगर्ड इंसान का फोन है? Oh my God! हेलो, नमस्ते सर, कैसे हैं? नहीं, झूठ बोल रहा है। आप क्या, आप गुस्सा हो? मैंने आपका अरे बोला तो वीडियो में आके देखना, मैंने सॉरी बोल रखा है। अच्छा, क्या आप मेरे घर आके पिटाई करने वाले हो? नहीं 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 सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़। मम्मी काट दिया भाई साहब, वो मेरे घर आके पिटाई करने वाला है। A few moments later. A few moments later. नो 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 नो, मेरी कमर ज्यादा दर्द They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. मजा नहीं आ रहा है। मैंने तो ये बनाया था, मतलब उन्हीं का देख के मैंने ये बनाया था, तो रीटेक कर लेते हैं। Okay. A few moments later. नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है सरपुंची, आप सबको मेरी तरफ से प्यारी सी पुच्ची। ये तो टट्टी है। दिल से बुरा लगता है यार। आई नो ये बकवास है, बट कैसा लगा कमेंट्स में बताओ। एंड यस, जितने भी लोग यहाँ चैनल पे नए आ रहे हैं, प्लीज मेक श्योर टू प्रेस द सब्सक्राइब बटन विद द बेल आइकन। दबा दो यार, क्या जा रहा है आप लोगों का? दो ही तो बटन होते हैं, लाइक शेयर सब्सक्राइब के। लाइक वाला अभी रहने दो, आज लाइक का नहीं रखते। एंड यस, आज की वीडियो में आपको फिर से देने वाला हूँ 10 और नए साउंड इफेक्ट्स जो मैं यूज करता हूँ, यहाँ पे बहुत बड़े यूट्यूबर्स यूज करते हैं। So without wasting any time, let's begin.
मजा आया। सो गाइस बस आज की वीडियो के लिए इतना ही। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जल्दी से जाके एक लाइक तो कर दो यार प्लीज। सब्सक्राइब भी कर देना, नए हो तो बेल आइकन के साथ। ओके, हम मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। Fearless.